أعوذ بالله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة، وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. جلسہ سالانہ یو کے جو عملاً سب دنیا کا مرکزی جلسہ بن چکا ہے، بہت قریب آ رہا ہے. اس جلسے کی آمد کے ساتھ ساتھ ان مہمانوں کی بھی آمد شروع ہے جو اکثر شامل ہوتے ہیں. ان میں منتظمین بھی ہیں، کام کرنے والے بھی ہیں، جو نیک نیتیں لے کر خدمت کی غرض سے یہاں پہنچتے ہیں. مگر اس وقت اس جلسے کے ذکر میں میں جلسے کے کاموں سے متعلق اور ذمہ داریوں سے متعلق بیان نہیں کروں گا، بلکہ اس جلسے کی ایک اور حیثیت آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ جلسہ وہ جلسہ ہے جو ہمارے مباحلے کے سال کے نتیجے کو دکھانے والا جلسہ ہوگا، کیونکہ اس مباحلے میں خصوصیت کے ساتھ سب احمدیت کے دشمنوں کو یہ دعوت دی گئی تھی کہ تم زور مارو، دعائیں کرو، جو کچھ بن سکتی ہے بناؤ، لیکن تم احمدیت کو ناکام نہیں کر سکتے. اور اگر تم سچے ہو تو ہم تمہیں وقت دیتے ہیں، دعائیں بھی کرو، دعائیں کرواؤ، زور مارو، سب کوششیں کر لو، لیکن تم دیکھنا کہ ان سال خدا تعالیٰ کے فضل سے پہلے سے بہت کثرت کے ساتھ بڑھ کر جماعت احمدیہ پھیلے گی اور بھی برکت کے آثار دکھائی دیں گے. یہ مقابلہ ہے جو اس جلسہ سالانہ پر کھل کر سامنے آ جائے گا. اور اس زمن میں جماعتیں پہلے بھی کوشش کرتی تھیں، اب اور بھی زیادہ کوشش کر رہی ہیں اور کوشش سے بڑھ کر دعاؤں سے کام لے رہی ہیں. اور دعائیں بھی کوشش کا حصہ ہی ہیں، کیونکہ دعاؤں کے بغیر تو کوششیں کبھی بھی ثمر آور نہیں ثابت ہوتی، کبھی ان کو پھل نہیں لگا کرتا. تو اس پہلو سے میں خصوصیت سے جماعت کو اس جلسہ سالانہ کی آمد کے تعلق میں وہ تبلیغی کاروبار جو ہم نے شروع کر رکھا ہے، ساری دنیا پر پھیلا ہوا ہے، اس کے ذمن میں کچھ باتیں آپ سے عرض کرنی چاہتا ہوں. یہ آیت جس کا میں نے انتخاب کیا ہے، اس کا مضمون بالآخر اس بات پر پہنچتا ہے، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ یقیناً صبر کرنے والوں کا اجر بغیر حساب کے بہت بڑھایا جاتا ہے، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ حساب نہیں کیا جاتا. بس یہ بات ہے جو آپ کو اس وقت پیش نظر رکھنی ہے کہ جماعت احمدیہ اپنی کوششوں سے ہمیشہ سے تبلیغ کے میدان میں کام کرتی رہی ہے، مگر اس سے پہلے جو بھی پھل ملتے تھے وہ
ज़रा हिसाब के मुताबिक हुआ करते थे, जिसका मतलब यह है कि हमने सब्र की ताकतों से पूरा काम नहीं लिया। अगर फिल हकीकत हम सब्र की ताकतों से पूरा काम लेते तो लाजमन बग़ैर हिसाब का नज़ारा ज़रूर देखने में आता। अब जमात अहमदिया में आलमगीर सतह पर इस शऊर को बेदार किया जा रहा है कि जब दुश्मन दुख दे, जब मुखालिफाना चालें चले, तो तुमने जहाँ तवक्कुल करना है वहाँ सब्र से भी काम लेना है और हरगिज़ सब्र के दामन को अपने हाथ से नहीं छोड़ना। इसकी एक ताज़ा मिसाल एक ऐसे अफ्रीकन मुल्क की सूरत में सामने आई जहाँ पाकिस्तान की तर्ज पर एक भरपूर कोशिश की गई थी कि जमात अहमदिया को एक गैर मुस्लिम जमात करा दिया जाए। वो खबीस पौधा, जिसको कुरान करीम खबीस पौधा करार देता है, मैं गाली के लिए लफ्ज़ खली खबीस इस्तेमाल नहीं कर रहा बल्कि कुरान इस्तलाह में ये लफ्ज़ बयान कर रहा हूँ, वो फैलता नहीं है मगर उखेड़ा जाता है जगह जगह से और फिर आंधियाँ उसको दूसरी जगह पहुँचा देती हैं। इस ज़मन में याद रखें कि वो पोहली जो जर्द रंग का फूल रखती है और कांटों वाला एक पौधा है, उसके फैलने का भी यही तरीक़ा है। वो उखेड़ी जाती है ज़मीन से और फिर आंधियाँ उसको लिए फिरती हैं। जहाँ जहाँ वो गिरती है वहाँ कुछ पौधा असर ज़रूर दिखाती है। पर इस वक्त मौलवियों की दौड़ उस जड़ी बूटी की तरह है जो बीमारियाँ फैलाने वाली कांटे लिए फिरती है साथ और जगह जगह कोशिश करती है कि खुदा के लगाए हुए पौधों का खून चूस जाए और उनका रस पीकर खुद बढ़े। ये वो सारे उलमा हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, इनकी हिकमत अमली इसके सिवा और कोई नहीं। जहाँ भी वो खुदा के लगाए हुए पौधे देखते हैं कि वो नशोनुमा पा रहे हैं वहाँ ये पोलियाँ ज़रूर पहुँच जाती हैं, लेकिन बाकी ज़मीन खुली पड़ी है वहाँ जाकर अपने असर को, जिसको वो नेक समझते हैं, उसको नाफिस करने की कोशिश नहीं करते। तो जमात अहमदिया मौलवियों के पीछे नहीं भागी फिर रही, मौलवी जमात अहमदिया के पीछे भाग रहे हैं। ये ख़ास काबिल तवज्जो बात है। जहाँ जहाँ जमात अहमदिया को कामयाबी नसीब हुई है वहाँ ये खबीस पौधा जिसकी जड़ें उखेड़ी गई हैं ये वहाँ पहुँचता है और वहाँ कोशिश करता है कि वो रस जो जमात अहमदिया ने चूसा है, जिसके नतीजे में जमात की आवियारी हो रही है, वो ये चूसना शुरू कर दें और इसमें हमने इनको नाकाम करना है और बिल्कुल नामुराद करके दिखा देना है। इस ज़मन में वो अफ्रीका का मुल्क मेरे जहन में आया था जिसके मैंने ज़िक्र किया है कि खुदा ताला के फ़ज़ल से उसमें बड़ी बड़ी कामयाबियाँ नसीब हुई और जहाँ जहाँ भी हुई हैं वहाँ ज़रूर मौलवी पहुँचा। चुनाँचे हुकूमत पर असरअंदाज हुआ और बाज़ कारिंदों को अपने साथ शामिल किया और वो तहरीक शुरू कर दी कि जिसको जमात अहमदिया को गैर मुस्लिम करार दिया जाए और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक नहायत ही गलीज़ ज़बान ना सिर्फ रेडियो पर बल्कि टेलीविज़न पर भी की जाने लगी। यानी हुकूमत की मशीनरी जो खुद अपने आप को इसमें मुलव्वस दिखाना नहीं चाहती थी, इसके बावजूद वो इसमें मुलव्वस थी क्योंकि ज़राए ब्लाग जो हुकूमत के कब्ज़े में थे वो इन लोगों के हाथ में चले गए। उस पर जमात को दो तरह की फिक्रें लाग हुई। एक ये कि ये इलाका ज़रफेज़ था, जमात अहमदिया खुदा के फ़ज़ल से इसमें नशोनुमा पा रही थी, अब इन लोगों ने उन्हीं लोगों में काम करना है जिनसे हम अल्लाह ताला के फ़ज़ल से सईद फितरत बंदे ढूंढा करते थे और वहाँ इनके गंद लग जाएंगे तो हमारे मुल्क को इस लिहाज से बहुत नुकसान पहुँचेगा। ये तबसरा था जो उस मुल्क के रहने वाले कर रहे थे और परेशान थे। दूसरा फिक्र हमारे मुरब्बियों को और उमरा को ये इतलाक़ हुआ कि जमात बड़े जोशीली है और इनके गंद बोलने से और इनके बकवास करने के नतीजे में हो सकता है इनको जोश आ जाए और जोश के नतीजे में फिर ऐसी कार्रवाइयाँ हों जो जमात के असूल के ख़िलाफ़ हैं और
जो इन दुश्मनों को फ़ायदा पहुंचाएंगी, हमें फ़ायदा नहीं पहुंचाएंगी। अगर कत्ल वारत शुरू हो जाए, अगर मुखालिफ फरीक के कुछ आदमी मारे जाएं और अहमदियत को बज़ाहिर इस पहलू से गलबा हो, तो ये गलबा नहीं है। गलबा ये है कि अपने बेशक मारे जाएं मगर कसरत से और फैले, और ये गलबा सब्र का गलबा हुआ करता है। इसीलिए मैंने इस आयत की तिलावत की है कि आपको समझाऊं कि सब्र क्या होता है और उसके क्या नतीजे निकलते हैं। चुनांचे जमात अहमदिया को वहाँ बार बार मैंने पैगाम भिजवाए और ताकीद की कि तुमने सब्र का दामन नहीं छोड़ना और जवाबी कार्रवाई ज़रूर करनी है, लेकिन उन हदूद में रहते हुए जिनकी इस्लाम इजाज़त देता है। अल्लाह ताला के फ़ज़ल से सारी जमात उठ खड़ी हुई और सब्र को पकड़े रखा, लेकिन बड़े ज़ोर से जवाबी कार्रवाई की। और याद रखें कि जवाबी कार्रवाई जो सही रास्तों पर चलती है वो सब्र के बगैर मुमकिन नहीं। वो लोग जो सब्र का दामन छोड़ देते हैं और जंगो जिदाल पर उतर आते हैं, उनके जोश उसी में निकल जाते हैं सारे, कुछ उनके मारे गए, कुछ इनके मारे गए और मामला ख़त्म हो गया। जिनको कहा जाए कि तुमने सब्र से काम लेना है और अपने गुस्सों को निकालना नहीं, वो मजबूर होकर अच्छी बातों पर अपने जोश को सर्फ करते हैं। वही जोश जो लोगों को मारने पर सर्फ होना था वो तबलीग करने पर सर्फ हुआ, वही जोश अहमदियत की खूबियां दिखाने पर सर्फ होने लगा। चुनाँचे अल्लाह ताला के फजल के साथ दुश्मन की तदबीर इस बुरी तरह नाकाम हुई कि वो सारे रहनुमा जो इस तदबीर के रहनुमा थे वो या तो अपने मनासिब से हटा दिए गए या लिख लिख कर जमात से माफ़ियाँ मांगने लगे और इकरार किया कि गलत काम हो रहा था। तो देखो अल्लाह ताला का ये फरमाना कि खुदा ताला सब्र वालों को बहुत जज़ा दिया करता है, हमने अपनी आँखों के सामने पूरा होता देख लिया। बस तमाम दुनिया में यही कोशिशें जमात के खिलाफ जारी हो चुकी हैं। जहाँ जहाँ ये लोग देखते हैं कि जमात को खसूसियत से कामयाबी नसीब हुई है, वहाँ एक मुखालिफाना चाल ज़रूर चली जाती है। वो सारे मौलवी जो सोए हुए थे एकदम उठ खड़े होते हैं, उससे पहले भी तो खुदा की ज़मीनें थीं, वहाँ जाके काम क्यों ना किया। लेकिन अहमदियत को जब खुदा ताला ज़मीनें अता करने लगता है तो इनको जोश आ जाता है, उन ज़मीनों पर कब्ज़ा की कोशिश करते हैं जिन पर अहमदियत कब्ज़ा कर रही है। यही चीज़ हिंदुस्तान में भी ज़ाहिर हुई है। पता नहीं कब से सोए पड़े मौलवी, जिनको ना मुसलमानों के अखलाक की फ़िक्र, ना उनके किरदार की तरफ तवज्जो, ना उनके ईमान और अकायद से मुतलिक उनको फ़िक्र, अपने अपने डेरे लगाए हुए अपनी अपनी सियादत पर राज़ी बैठे हुए थे। जब देखा कि जमात अहमदिया फैल रही है तो उसकी तकलीफ़ पहुँची है, शिर्क फैलने की कोई तकलीफ़ नहीं हुई। चुनाचे सारे हिंदुस्तान में जब शिर्क फैल रहा था और शिर्क की इबादत करने वाले, झूठे खुदाओं की इबादत करने वाले शिर्क फैला रहे थे खुलम खुला, उस वक्त इनको कोई होश नहीं आई। जमात अहमदिया थी जो उस वक्त भी उन लोगों से नबर दाजमा थी। अब चूंकि हिंदुस्तान की तवज्जो जमात की तरफ हो गई है, इसलिए मौलवी बहुत उठ खड़ा हुआ है, बहुत जोर से कहा था। इस पर जब उनकी गालियाँ सुनी या लोगों ने मुझ तक पहुँचाई, तो मैंने जमात को यही ताकीद की कि आप सब्र से काम लें और सब्र का यही वक्त हुआ करता है। इससे पहले आपका हुस्न खुल्क दिखाना और ये कहना कि देखो हम बड़ा सब्र कर रहे हैं, कोई माने नहीं रखता। जब आजमाइश आए और आजमाइश के मुकाबले पर सब्र अपने मजबूती से अपने पाँव पर कायम रहे और आंधियों के मुकाबले पर वो इस तरह इस्तकामत दिखाए जैसे मजबूत जड़ों वाले दरख्त आंधियों के मुकाबले पर खड़े हो जाते हैं, ये सब्र है। और इन लोगों की परवरिश खुदा ताला खुद फरमाता है। और अर्ज़ुल्लाह वासिया का मतलब इन मानों में ये बनता है कि अगर तुम एक थे तो तुम्हें फैला दिया जाएगा और ज़्यादा ज़मीनें तुम्हारे सपोर्ट की जाएंगी, और खुदा की ज़मीनें बहुत हैं, इसलिए तुम फिक्र न करना,
तुम्हारे पांव तले से ज़मीन नहीं निकाली जाएगी, बल्कि तुम्हारी ज़मीन बढ़ाई जाएगी। चुनांचे अल्लाह ताला के फजल के साथ यही हुआ, हिंदुस्तान में जब से जमात अहमदिया शुरू हुई है आज तक इतनी बैतें नहीं हुई जितनी इस साल हुई हैं, जबकि मौलवियों ने अपना पूरा जोर मार दिया। हर तरह के हथियार इस्तेमाल किए, हर तरह के हरबे इख्तियार किए, यहाँ तक के हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुतलिक बे इंतहा बकवास और गंदगी उछाली गई, और अलावा भी नौ अहमदियों पर बदनी जुर्म किए गए, बाद इलाके में गांव के गांव उन पर चढ़ाए। और अब खुदा के फजल से इसी जुल्म के साए तले जमात अहमदिया आगे बढ़ी है, और बाद इलाकों में जहाँ ये जुल्म हो रहा था मैंने उनको ताकीद की थी कि तुम्हें रुकना नहीं है, ये तुम अहद करो, और ये सब्र का हिस्सा है, जो मर्जी हो तुम सब्र के साथ जिक्र इलाही करते हुए आगे बढ़ो और ज़रूर तुम कामयाब होगे। चुनाचे अभी आज ही की डाक में मुझे ये ख़त दिखाई दिया, और ये इस जुमे से ही ताल्लुक़ रखने वाला है। एक दोस्त लिखते हैं इन जो इंतज़ाम एक इलाके के मुंतज़िम आला हैं, वो कहते हैं जहाँ पहले हमें मार पड़ा करती थी वो लोग उठ खड़े हुए हैं, और बाज़ गांव अपनी मस्जिदों समेत अहमदी हो गए हैं, और उन्होंने मौलवियों को कहला के भेजा है अब अगर तुम आए तो अपनी खैर मना के आना। मैंने उनको ताकीदन लिखा है फौरी तौर पर कि उनको भी सब्र की तलकीन करो, लेकिन जब इंसान कसरत देखता है तो बाज़ दफ़ा ऐसे जोश के इजहार हो भी जाते हैं। उनको समझाना है प्यार से, और ये मेरा पैगाम बराह रास्त उनको पहुंच रहा होगा, वो गौर से इस बात को सुन लें कि अब जबकि खुदा तआला ने आपको उन इलाकों में भी गलबा अता किया है जिनमें पहले गैरों का गलबा था जो आप पे जुल्म किया करते थे, आपका गलबा उस वक्त होगा जब आप इस्लाम की तालीम के मुताबिक गलबा हासिल करेंगे, तो उस गलबे में मजलूमियत शामिल है। आपकी मजलूमियत आपके हाथ से नहीं जानी चाहिए, अगर अदद-ए कसरत हो और उसके बावजूद बदला लेने की ताकत रखते हुए इंसान जिस्मानी बदला ना ले तो ये सबर है। अगर जिस्मानी ताकत ना हो और इंसान खामोश बैठा रहे तो उसको सब्र नहीं कहा जाता, खास सब्र हो भी मगर सब्र दिखाई नहीं देगा, वो सब्र दिखाई उस वक्त देगा जब जिस्मानी गलबा ज़ाहिर हो चुका हो और फिर दूसरों को जुल्म का हौसला हो और गालिब आने वाले जानते हुए कि हम ताकतवर हैं अपने हाथ रोक लें, वो रुक रोकना खुदा की खातिर होगा। उन अहमदियों को मेरी नसीहत है, मेरा खत तो कब खुदा जाने कब तक कब पहुँचेगा, लेकिन इस खुतबे के ज़रिए वो खूब सुन लें कि उन सब इलाक़ों में जहाँ खुदा तआला ने आपको गलबा अता फरमाया है, आपकी तादाद की वजह से नहीं फरमाया, आपकी मजलूमियत की वजह से गलबा अता फरमाया, आपके सब्र की वजह से गलबा अता फरमाया। अगर मजलूमियत ही हाथ से जाती रहे और सब्र ही जाता रहा तो फिर खुदा का ये वादा कि इन्नमा युवफ्फस साबिरून अजरहुम बग़ैर हिसाब, ये आपसे वापस ले लिया जाएगा। तो जो बेहिसाब मिल रहा है उसको छोड़कर उसी पुराने हिसाब के मुताबिक एक एक दो दो बैतों पर अगर हमें वापस लौटना है तो फिर जो मर्जी करें, लेकिन खुदा ताला की तालीम को अगर पेश नज़र रखना है तो हर गलबे के साथ जो जिस्मानी हो रूहानी गलबा इस तरह हासिल करें कि आप मजलूम ही रहें, आप ज़ालिम कभी ना बने। और वो लोग जो मजलूम रहते हैं उन पर बाज़ दफ़ा दूसरों को बड़े बड़े हौसले पैदा हो जाते हैं उन पर हाथ उठाने के, वो भी बर्दाश्त करें, रफ्ता रफ्ता खुदा जुल्म के हाथ काटेगा, और कई तरीक़ों से खुदा तआला ये कार्रवाई किया करता है। बाज़ दफ़ा इलाही तौर पर आसमानी तौर पर ऐसे दुश्मन गज़ब का निशाना बना दिए जाते हैं, आपकी आंखों के सामने खुदा इनसे वो इंतकाम लेगा जो आप कभी सोच भी नहीं सकते थे। और ऐसे वाकयात खुदा तआला के फजल के साथ बहुत सी जगह से रूनुमा होने लगे हैं।
जहाँ अहमदियों ने सब्र से काम लिया है, अल्लाह ताला ने उन लोगों की हालत को देखकर दुश्मनों पर उनके बद आमाल ज़ाहिर करने शुरू कर दिए हैं। इस दुनिया में भी उनके साथ ये सलूक है और रहेगा और आखिरत में भी होगा। तो जब खुदा खुद आपके खिलाफ आपकी खिलाफ उठने वालों के हाथ काटने के लिए मौजूद है तो आपको ज़रूरत क्या है? बस सब्र के साथ कुरान करीम में तवक्कुल को आप हमेशा वाबस्ता पाएंगे। सब्र और तवक्कुल इकट्ठा चलते हैं। सब्र में एक तो वो फैलाव है, वो रहमतें हैं जो खुदा की तरफ से नाजिल होती हैं। दूसरा तवक्कुल है कि खुदा खुद दुश्मनों से निपटता है, जो दुश्मन आपको मिटाने के दरपाए होते हैं। इस पहलू से भी बहुत से ऐसे निशान ज़ाहिर हो रहे हैं जिनको इस वक्त बयान करने की ज़रूरत नहीं और न वक्त है, लेकिन मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि खुदा तआला के फ़ज़ल से हिंदुस्तान में हर मुखालफाना कोशिश की नाकामी के बाद अब दुश्मन ने वो ओछा हथियार उठाया है जो पाकिस्तान के बाबरमान ने उठाया था। गैर अहमदियों हिंदुओं से दरख्वास्त की जा रही है कि अहमदियों को गैर मुस्लिम अकलियत करार दो। यानी पागलपन की भी हद है। इतनी बड़ी बेवकूफ़ी सजद हो रही है उनसे कि उनको इसका अंदाज़ा नहीं। मैंने खुद जमात को रोका हुआ था कि ऐसी तहरीक ना चलाएं जिसके नतीजे में हमें गोया मुशरिकों के साथ मिलकर किसी रंग में भी मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाई करनी हो, लेकिन अपने हाथों से ये करवा बैठे हैं ये तहरीक। वजह यह है कि अब जमात अहमदिया को इजाज़त है और मैंने उनको कहा कि ठीक अब उठो बेशक और जवाबी कार्रवाई करो। सब्र से काम लेते हुए तुम हिंदुस्तान के हिंदुओं से कहो कि तुम वो इंसाफ दिखाओ जो पाकिस्तान नहीं दिखा सका। ये हमारे मुतल्लिक तुम्हें बताएं कि हम क्यों गैर मुस्लिम हैं। तुम्हें तो पता ही कुछ नहीं, पहले पता तो करो कि हम क्यों गैर मुस्लिम हैं। हम इनके मुतल्लिक इनके कलम से लिखे हुए फतवे दिखाएंगे। एक दूसरे की नज़र में सारे गैर मुस्लिम, और अगर यही हथियार इन्होंने बरतने हैं तो फिर इसी मैदान में मुकाबला हो जाए। मैं आपको यकीन से बताता हूँ कि तमाम गैर अहमदी फिरकों में से एक भी ऐसा नहीं जिसके खिलाफ दूसरे फिरकों ने यह फतवा ना दिया हो कि ये गैर मुस्लिम दार इस्लाम से खारिज, बल्कि यहाँ तक ना लिखा हो कि इनका कुफर कादियानियों से भी बढ़कर। अब ये मुकाबला करना तो चलो इसी यही मुकाबला कर लो और हिंदुस्तान में ये बेहतरीन बेहतरीन मुकाबला होगा। बस हिंदुस्तान की हुकूमत अगर असर रखती है तो अव्वल तो इस किस्म के गैर जमहूरी मुतालबे को देखना भी पसंद नहीं करेगी, लेकिन अगर कुछ करना है तो ये उनके लिए मौका है। उनके दूसरे मसाइल भी सारे हल हो जाएंगे। तमाम मुसलमान जमातों को मौका दें कि वो दलाइल से साबित करें कि वो क्यों मुस्लिम हैं और दूसरे क्यों मुस्लिम नहीं। हम इस मुकाबले के लिए तैयार हैं और इस सूरत में अगर वो इंसाफ से काम लेंगे तो हिंदुस्तान में सवाए जमात अहमदिया के कोई मुस्लिम जमात बाकी नहीं रहेगी, सारे गैर मुस्लिम लिखे जाएंगे। तो हिंदुओं का एक और मसला हल हो जाएगा। उनको जो आए दिन मुसीबत पड़ी होती है हिंदू मुस्लिम फसाद और ये मुकाबले तरह तरह के, ये सारे किस्से ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि अहमदियों के सिवा कोई मुसलमान रहेगा नहीं और वो भी नॉन मुस्लिम के तौर पर आपकी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे जाएंगे। फिर नॉन मुस्लिम नॉन मुस्लिमों से जो चाहे शुरू करें, मुसलमानों को इससे क्या करें? गैर मुस्लिम आपस में लड़ते फिरें, हमें उससे क्या? अमर वाक़या है कि अगर इंसाफ से पाकिस्तान में भी काम लिया जाता तो सिर्फ एक जमात अहमदी है जिसका इस्लाम कतई तौर पर साबित होता है। बाकी सब का इस्लाम खुद एक दूसरे की तलवारों से कटा जा चुका है। 100% कतई फैसले हर मजहब हर फिरके के मौजूद हैं कि हमारे सिवा बाकी फिरके सब झूठे दार इस्लाम से खारिज हैं। नाम ले लेगा बस इस तहरीक के जो बानी मुबानी हैं उनके मुतालिक हिंदुस्तान के
अक्सरियती फ़िरके का फ़ैसला ये है कि इनका इस्लाम महज फ़र्ज़ी है, गैर मुस्लिम हैं, इनके बच्चे गैर शरी हैं, विरसा नहीं पा सकते, ये किसी मस्जिद में घुसें तो इनको मार मार के बाहर निकाल दो और मस्जिद दुल्हाने का खर्च भी इनसे लो, और तरह तरह के ऐसे फतावा जो अगर मैं सारे आपको पढ़ के सुनाऊँ तो आप हैरान रह जाएंगे कि एक दूसरे के ख़िलाफ़ ये बातें कर चुके हैं और फिर सारे मिलकर अहमदियत के पीछे पड़ गए। मगर खुले मुल्क में जहाँ दलाइल को खुल कर पेश किया जा सकता है, वहाँ हम ये दिखाएंगे कि ये साहब जो हमारे ख़िलाफ़ मुतालबा कर रहे हैं, इनका अपना इस्लाम साबित ही नहीं है, साबित करके दिखाएँ, जो चाहें पैमाना बना लें, उसी पैमाने को हम भी इस्तेमाल करेंगे इनके ख़िलाफ़ और बाकी सब ऐसे फ़िरकों के ख़िलाफ़ जो इनके साथ मुत्तहिद हैं, और उस पे उन पैमानों से जमात अहमदिया खुदा के फ़ज़ल से सच्ची मुस्लिम साबित होगी। मेरे जहन में एक पूरी स्कीम है जिसके खातिर, जिसकी वजह से मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ, इन बातों में हरगिज़ कोई मुबालगा नहीं जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अगर इंसाफ हो तो 100% जमात अहमदिया के हक़ में फ़ैसला होगा, जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ फ़ैसला नहीं होगा। बस हिंदुस्तान की जमातों को मैं मुतनब्बे करता हूँ कि वो अब वक्त है कि जवाबी कार्रवाई शुरू करें और अहले इंसाफ हिंदुओं को शामिल करें, और अहले इंसाफ गैर हिंदू जो भी वहाँ बसते हैं उनको मुतवज्जे करें कि अगर तुम्हें जम्हूरियत बचानी है तो सबसे पहले इस रखने को ख़त्म करो, और अगर इसको कबूल करना है तो फिर इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए कबूल करो और देखो कि कौन मुखलिस, कौन मुस्लिम है और कौन गैर मुस्लिम, यानी अपनी तहरीरों से, अपने अकायद से, कुरान और हदीस की रूह से तमाम दलाइल हम पेश करने के लिए तैयार हैं। बस इंशाल्लाह ताला ये जो नई तहरीक वहाँ चली है ये भी खुद इनके मुंह पर ही पड़ेगी, और इनके लिए कोई भी चारा नहीं अब जमात अहमदिया के मुकाबले का। ये तहरीक बता रही है कि दिल में यकीन रखते हैं कि जमात अहमदिया जीत चुकी है। जब भी गैर मुस्लिम बनाने के लिए हुकूमतों से दरख्वास्तें की जाएं, तो साफ पता चलता है कि अवाम की नज़र में ये अहमदियों को गैर मुस्लिम साबित करने में कामयाब नहीं होगी। अगर ये मौलवी हिंदुस्तान के अवाम की नज़र में अहमदियों को गैर मुस्लिम साबित करने में कामयाब हो जाते तो इस कसरत से जमात अहमदिया वहाँ ना फैलती। इसलिए अब मुशरिकों से मांग रहे हैं, वो जो खुदाए वाहिद के कायल ही नहीं हैं, उनको दरख्वास्त दे रहे हैं कि खुदा के वास्ते हमारी मदद को आओ वरना अहमदी हम सब खा जाएंगे। ये है खुलासा इनकी तहरीक का। बस जमात अहमदिया जब तक सब्र पर कायम है, अल्लाह ताला के फजल के साथ उसका कोई बाल भी का नहीं कर सकता, कोई बिगाड़ नहीं सकता, लेकिन तवक्कुल साथ रखें, यकीन रखें खुदा पर और नाजायज़ हरबे इस्तेमाल ना करें। ये दो शर्तें हैं जो लाजिम हैं, अगर ये शर्तें आप पकड़ रखेंगे तो खुदा के फजल के साथ ज़रूर फैलते चले जाएंगे। इस आयत के शुरू में अब जो बातें चंद हैं वो मैं आपके सामने खोल रहा हूँ। अल्लाह ताला फरमाता है, कुल या इबादिल्लज़ीना आमनू आमनुत्तकू रब्बकुम, ए मेरे बंदो, इबादे मुराद है, ए मेरे बंदो, अल्लज़ीना आमनुत्तकू रब्बकुम, वो मेरे बंदो जो ईमान ले आए हो, इत्तकू रब्बकुम, अपने रब का तकवा अख्तियार करो, लिल्लज़ीना आहसनू फ़ी हाज़िहि दुनिया हसना, तकवा अख्तियार करोगे तो वो लोग जिन्होंने हुस्न अमल दिखाया है उनको इस दुनिया में ही हुस्न अमल का अजर अता किया जाएगा। यहाँ ये नहीं फरमाया कि बस वो इंतज़ार करें और उनको मरने के बाद खुदा ताला उनका अजर देगा। अगर ये भी फरमाता तो सब्र की तलकीन के साथ ये कह दिया जाए तो हर्ज कोई नहीं, मगर खुदा अपने बंदों को अजीब सब्र की तलकीन करता है।
सबर की तलकीन करते हुए साथ ये वादा भी फरमाता है, इस दुनिया में भी हम तुम्हें तुम्हारे अजर का, तुम्हारे बेहतरीन अमाल का बेहतरीन बदला देंगे। बस यहाँ सबर से मुराद मोमिन का तवक्कुल और इंतज़ार है। और कुरान करीम ने गैर मुस्लिमों के लिए लफ्ज़ सबर का इस्तेमाल नहीं किया, जहन्नमियों के लिए है सबर करो या ना करो फ़र्क ही कोई पड़ता, मगर इंतज़ार का मुहावरा इस्तेमाल फरमाया है। वो इंतज़ार कर रहे हैं, तुम भी इंतज़ार करो, मगर गैर मुस्लिमों के लिए सब्र का मज़मून आपको दिखाई नहीं देगा, उनको सब्र आता ही नहीं। अगर सब्र आता हो तो अपनी शिकस्त को तस्लीम करें और दलाइल की रूह से और मोहब्बत के पैगाम के ज़रिए वो गालिब भाषा आने की कोशिश करें। एक खुला मैदान है, जिसकी जो चाहे इस मैदान में आए और मुकाबले कर ले। इनको छोड़ना बताता है कि वो सब्र कर नहीं सकते, सब्र उनको आता ही नहीं, और सब्र ना करने वालों का कभी नेक अंजाम नहीं हुआ। ये एक कायदा को लिया है। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम हुस्न अमल दिखाओ, इन मानों में नहीं कि नतीजे के लिए तुम्हें मरने के बाद तक सब्र करना पड़ेगा। हुस्न अमल दिखाओ और सब्र करो तो इसी दुनिया में तुम्हारी आंखों के सामने देखते देखते इस सब्र के नेक नतीजे निकलेंगे। तुम्हारे हुस्न अमल के बहुत खूबसूरत नताइज तुम्हारी आंखों के सामने ज़ाहिर होंगे, और उन नताइज में से एक ये है, वह अर्ज़ुल्लाह वासियतुन, अल्लाह की ज़मीन को वो खुला और फैला हुआ देखेंगे। अर्ज़ुल्लाह वासियतुन का मज़मून इस आयत के मान बाद रखा गया है, हालांकि बज़ाहिर इसको सब्र के साथ जोड़ा जाता है। और खुदा ताला ने इस आयत करीमा में सब्र से पहले अर्ज़ुल्लाह वासिया रखा है, जिसका उस वादे से ताल्लुक है, फी हाज़िहि दुनिया हसना। एक तो सब्र करने वालों के लिए यह ख्याल कि खुदा की ज़मीन वसी है, ये उनकी तकदीर का वजह बनता है, मगर यहाँ उसने अमल दिखाने वालों को वसअत अर्ज़ी का वादा दिया गया है। इस दुनिया में उनको क्या खूबसूरत नतायज दिखाए जाएंगे। एक ये है वर्दुल्लाह वासियतुन, कि खुदा की ज़मीन बड़ी वसी है और नई नई ज़मीनें तुम्हें दिखाई जाएंगी, नई नई कौमें तुम्हारे सामने लाई जाएंगी। जैसे कि मसीह ने पेशगोई की थी कि कंवारियाँ उसका इंतज़ार कर रही हैं, मसीह के मतलब कहा गया है बाइबल में, मुराद ये थी कि कंवारी कौमें, ऐसी कौमें जिन पर पहले खुदा ताला के पैगाम की काठी नहीं डालेगी। बस जमात अहमदिया को अर्ज़ुल्लाह वासियतुन कहने में एक तो पेशगोई है कि खुदा ताला तुम्हारी ज़मीन को फैलाएगा और वसी कर देगा, जैसा कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ फरमाया, अफला यरौना अन्ना नातुल अर्ज़ ननकुसुहा मिन अतराफिहा, क्या ये लोग देखते नहीं हैं इन सब की ज़मीनें काटी जा रही हैं और मोहम्मद रसूलुल्लाह की ज़मीनें बढ़ रही हैं, और जितनी इनकी ज़मीनें कम होती हैं आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़मीन बढ़ती चली जा रही है। तो एक तो ये माना है वर्दुल्लाह वासियतुन का कि तुम्हारी ज़मीन ज़रूर फैलेगी, और दूसरा ये माना है कि और कौमों की तरफ भी तवज्जो करो, जिन जगहों पर खुदा ताला तुम्हें कामयाबी अता करता है वहाँ तक न ठहरे रहो। अगर तुम तलाश करोगे तो खुदा की ज़मीन बहुत पड़ी हुई है काम वाली। बस एक बुनियादी फ़र्ज़ की तरफ भी तवज्जो दिलाई गई है जो आम तौर पर लोगों को दिखाई नहीं देता, और ये दिखाई ना देने की वजह से तबलीग करने वालों को बाज़ दफ़ा बहुत बड़ा नुकसान पहुँच जाता है। अब जिन लोगों को खुदा ताला ने किसी ख़ास इलाके में अदद ये गलबा अता किया है, उनको ये भूलना नहीं चाहिए कि अर्ज़ुल्लाह इतनी वासे है, इतनी वसी है कि हिंदुस्तान में हज़ार हा मील के ऐसे टुकड़े इनको दिखाई देंगे जहाँ एक भी मुसलमान नहीं होगा। इसलिए अपने छोटे से इलाके में गलबे को देखकर कर वो कितना अजीम गलबा दिखाई दे, ये बात भूल जाना कि अर्ज़ुल्लाह वासिया, ये उनकी बेवकूफ़ी होगी, और ऐसी बेवकूफ़ियाँ बसा औकात नुकसान पहुँचाती हैं।
हिंदुस्तान में जो पहले हिंदुस्तान था और अब पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों मिलकर उसी का हिस्सा हैं। हमने तजर्बा करके देखा है और मैंने इस पहलू से ख़ास तौर पर नज़र दौड़ाई है उन जमातों में जहां उनको अजदी गलबा हो गया, वो उन्होंने समझा कि सारा ज़िला ही फतह हो गया, ये नहीं सोचा कि अर्दुल्लाह वासियत हूँ। तुम्हारी ज़मीन तो छोटी सी थी, जो इर्द गिर्द फैली हुई जगह है वहाँ नज़र तो डाल के देखो, बहुत बड़ी ज़मीनें ऐसी पड़ी हुई हैं जहाँ तुम्हें काम करना बाकी है और तुमने अभी काम नहीं शुरू किया। तो अल्लाह ताला हुस्न पर हुस्न अता करता चला जाता है, मगर तुम्हारी वसूतों के साथ दूसरी वसूतें तुम्हें बुलाती हैं और अपनी तरफ मुतवजह करती हैं, और ये पैगाम एक और रंग में उभरता है। अब्दुल्ला वासिया, तुम इस ज़मीन को जो खुदा ने तुम्हारे सपूर्द की है काफ़ी न समझो, और भी ज़मीनें पड़ी हुई हैं। और इस पहलू से जब आप गिर्दोपेश को देखें तो आप हैरान रह जाएंगे, बहुत बड़े इलाके पड़े हैं जहाँ अहमदियत का कोई निशान नहीं। इंग्लिस्तान की जमात को मैं इस पहलू से मुतवज्जे करता हूँ जो पहला मुखातिब है, बाकी सब जमातें भी जाहिर है कि इनके साथ ही मुखातिब होंगी। तो आपको मैं मुतवज्जे करता हूँ, आप इंग्लिस्तान का जायजा लेके देखें। हमारे काम करने वाले उठते हैं, अपनी जमातों में पहुँच जाते हैं और जमातों में के उस मोहल्ले में पहुँच जाते हैं जहाँ अहमदी हैं, हालांकि अगर वो उनको छोड़कर दूसरी जगह फिर के देखें तो जिस शहर में वो समझते हैं कि बड़े अहमदी हैं, वो अहमदी आटे में नमक की तरह भी दिखाई नहीं देंगे। तो अर्दुल्लाह वासियतुन का मज़मून तो हर जमात के गिर्दोपेश से शुरू हो जाएगा और उनको छोड़कर बाकी शहर और बस्तियां गिन के देखें कितनी हैं। आप ये सुन के हैरान होंगे कि जमात की तादाद अगर 70 है तो हिंदू यहाँ जो बस्तियां सारी शुमार कर ली जाएं तो 70,000 से ज़्यादा होंगी। अल्लाह बेहतर जानते हैं, मैंने इसके आदाद शुमार नहीं देखे, लेकिन ये मुझे मालूम है कि हर काउंटी में बेशुमार बस्तियां हैं, छोटे छोटे गांव हैमलेट्स जिनको कहते हैं, बड़ी बस्तियां, बाज़ ज़मींदार हैं जिनकी अपनी आबादी है और वही उनकी बस्ती बन जाती है। तो अगर आप हिंदुस्तान की बस्तियां शुमार करें तो 70,000 से भी बहुत ज़्यादा होंगी, और ये भी मज़मून है अर्दुल्लाह वासे। तुम देखो तो सही कि खुदा की ज़मीन कितनी वसी पड़ी हुई है, वहीं वहीं बार बार पहुँचे हैं जहाँ पहले भी पहुँच चुके हैं, और इन सारे इलाकों को शुमार करेंगे कि है ही नहीं, ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। चुनाचे हिंदुस्तान में से पाकिस्तान में अब सियालकोट की मिसाल सामने है, बड़ी देर तक वो अपने अददी गलबे को जो एक छोटे से हलके में था वो सारे ज़िले पर गलबा शुमार करने लगे, और ये हद से ज़्यादा बेवकूफ़ी थी कि अर्दुल्लाह वासिया के मज़मून पर गौर नहीं किया उन्होंने। अगर वो देखते तो पता चलता कि वो तो कुछ भी नहीं, इर्द गिर्द जो खाली जगह पड़ी हुई हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, वो उन्होंने मौलवी के लिए छोड़ दी, वहाँ वो खबीस पौधा लगाना शुरू कर दिया उन्होंने। तो ये अजीब हालत है कि जमात के इर्द गिर्द जो खाली जगह थी उस पर खुद मौलवी को कब्ज़ा दे दिया, और ये जो पौधे हैं ये बाज़ा बड़ी तेज़ी से नष्ट नुमा पाते हैं। इसलिए सियालकोट में हमारे लिए एक बड़ी मुसीबत ये बन गई कि मुखालफाना प्रोपेगेंडा इतना ज़्यादा किया गया कि वो जो अहमदी बस्तियाँ थीं वो छोटे छोटे जजीरे दिखाई देने लगे, बल्कि उनसे भी कम, अब इर्द गिर्द उनके लिए तबलीग मुश्किल बना दी गई। इतनी देर खामोशी से इसको देखना ये नफ्सी तकब्बुर की वजह से भी हो सकता है, इंसान समझे मुझे गलबे की ज़रूरत थी वो मिल गया, और जो मैंने पहले मज़मून बयान किया था असल में उसकी वजह से है। लोग समझते हैं अददी गलबा पैदा करना दीन का मकसद है, ये बिल्कुल गलत है। मज़लूमियत को बढ़ाना और सब्र को वसत देना ये दीन का मकसद हुआ करता है। दुनिया में जितनी ख़राबियाँ हैं ये कौमों के अददी गलबे की वजह से हैं,
जब कौमों को अदीदी तौर पर एक वसत और ताकत नसीब होती है तो फिर वो मुतकबर हो जाती हैं, फिर वो जुल्म किया करती हैं। मजलूमियत को इस तरह फैलाना और सब्र को इस तरह वसत देना कि आप गालिब आएँ तो सब्र गालिब आए, गालिब आते हुए सब्र करना सीखें और सब्र करना सिखाएं, मजलूमियत इख्तियार किए रहें, उसको चिमटे रहें और मजलूमियत के ज़रिए जालिम को जवाब दें, यहाँ तक कि आप इस ताकत में आ जाएं कि जालिम बनना चाहें तो बन सकें। लेकिन जुल्म का फल तो आप देख चुके हैं और चख चुके हैं। अक्सर जुल्म का निशाना जमात अहमदी ही बनाई गई है, लेकिन मजलूमियत का फल भी आप चख रहे हैं और आप जानते हैं कि ये बेहतर है, ये खूबसूरत फल है, ये तैयबा रिज्क है और ये अल्लाह ताला के फजल के साथ आसमान से बातें करने वाले दरख्त हैं जो फैलेंगे और सारी ज़मीन पर गालिब आ सकते हैं अगर खुदा चाहे। तो इसलिए इसकी तरफ तवज्जो दें, अपनी मजलूमियत और सब्र की अकदार की हिफाजत करें और अर्ज़ुल्लाह वासिया की तरफ नज़र रखें। खुदा जब आपको फैलाता है, अगर आपने सब्र का साथ फैलाना बंद कर दिया और ख़ुद अपने हाँ मुतकबर होकर बैठ गए तो अर्ज़ुल्लाह वासिया आपके लिए नहीं रहेगी, गैरों की बन जाएगी। बस दो तरह से हमने ज़िम्मेदारी में देखा, एक तो ये कि जिस फसल की ख़ास निगहदाश्त की जाए वहाँ ये गंदा बूटा ज़रूर पहुँचने की कोशिश करता है कि वो खेत का खून चूस कर उस गैर को पहुंचा दे जो मकसूद नहीं है ज़मींदार का। और कुछ ये देखने में आता है कि बाज़ ज़मीनों पर पहले से ही गंदी बूटियां कब्जा कर लेती हैं, उन पर बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। और उस मेहनत के ताल्लुक में मुझे सिंध में तजर्बा हुआ जिसमें कलर का गलबा भी शामिल था और बूटियों का भी। मैं जब तक वहाँ उन ज़मीनों का निगरान था, मैं मुंतज़िमीन को यह हिदायत करता रहा हूँ कि इकट्ठा हाथ ना डालो, कुछ कुछ हिस्से पे कब्ज़ा करो। और सब्र का एक ये भी मज़मून है, काम बहुत बड़ा है, 50,000 एकड़ आपने अपनाने हैं और उनको काश्त करके उन ज़मींदारे को वहाँ नफ़ामंद बनाना है, ये काम है। अगर सब्र से काम नहीं लेंगे तो जल्दी करेंगे और जल्दी में ऐसी ऐसी स्कीमें बनाते हैं कि सारा इलाका एकदम हाथ में आ जाए, कभी भी नहीं आया करता, कुछ भी हासिल नहीं हुआ करता। तो जो बातें मैं अपने मुंतज़िमीन को समझाया करता था वो अब सारी जमात को समझा रहा हूँ कि जिन इलाकों में दुश्मन ने गंदगी फैला दी है उनके बाद छोटे हिस्से खसूसियत के साथ ज़ेर नज़र लाएँ, उनकी इसलाह करें, उनकी ज़मीनों को सेहतमंद ज़मीनें बना दें, उनको अपना लें, तो फिर खुदा ताला अर्ज़ुल्लाह वासिया का दूसरा उसका एक नया माना आपको अता करेगा और आप देखेंगे कि इर्द गिर्द की जो मनहूस ज़मीन थी वो तैयबा ज़मीन में तब्दील होनी शुरू हुई है और ये सारी ज़मीन अल्लाह की ज़मीन बन गई। अगरचे अल्लाह ही की है मगर अर्ज़ुल्लाह कहने में एक ये भी मज़मून है कि असल में इसको अर्ज़ुल्लाह होना चाहिए और ये अर्ज़ुल्लाह नहीं रही, ये शैतान की या दुश्मन की हो चुकी है, तुमने उससे छीननी है और वापस लेके खुदा के हुज़ूर पेश करनी है। इस तरह हर मुल्क में अगर जमात अपने गिर्दो पेश पर नज़र डाले तो बहुत सी गंदी ज़मीनें हैं और वो हमसे सवाल करते हैं कि हम इनको किस तरह इस्लाह पज़ीर करेंगे। सवाल इसलिए उठता है कि बेसब्री है तबीयत में, सवाल इसलिए उठता है कि वो चाहते हैं जल्दी हो जाए और हम कर नहीं सकते। वो समझते हैं मेरे मुतालबे ये हैं कि तुम 3 लाख से 6 लाख हो जाओ, 6 लाख से 12 लाख हो जाओ, तो उसकी वजह से घबराहट पैदा होती है। और उसके साथ साथ मैं वो तरीक़े भी तो बताता हूँ जिनके ज़रिए से 6-12 हो सकते हैं, लेकिन ये सब्र के साथ हो सकता है।
ऐसे लाहे अमल इख्तियार किए जाएं जिनमें सब्र के साथ लाजमन आपने आगे बढ़ना है। तो इस पहलू से आप ये याद रखें कि थोड़े थोड़े इलाके अपने गिर्दो पेश में ऐसे देखें जिन पे आप काबिज हो सकते हैं, और दूर दूर के इलाकों में पैगाम रसानी करें। ये दोनों काम बयाक वक्त ज़रूरी हुआ करते हैं, क्योंकि मुख्तलिफ जगह ओएसिस बनाए जाते हैं, ये नखलिस्तान, और वो नखलिस्तान फिर खुदा के फजल से फैलने लगते हैं। दो तरीक़ से काम करें, जमातें अपने गिर्दो पेश देख के खाली ज़मीनों पर मेहनत शुरू कर दें और उनकी इसलाह शुरू करें, और जो इलाके बिल्कुल खाली पड़े हैं उनमें कहीं ना कहीं पेड़ लगाने शुरू कर दें ताकि हरियावल जगह जगह दिखाई देने लगे। इस तरीक़ पर खुदा ताला के फजल के साथ बेसब्री के बग़ैर इंसान आगे बढ़ता है, और जगह जगह चूँकि कुछ दरख्त दिखाई देते हैं इसलिए ज़मींदार की नज़र खुश होती है देख कर, और रफ्ता रफ्ता उसकी ज़मीन बढ़ते बढ़ते सारे मुल्क में फैल जाती है। अभी हमारा काम बहुत ज़्यादा है, इस साल अगर हम अपने मकसद को हासिल कर लें, जो हमने टारगेट बनाया था उसको पा लें, तो अगले साल ये दुगना होगा, जो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो चुका होगा। मगर जो कुरान करीम ने नसीहतें फरमाई हैं जिन पर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल करके दिखाया है, अगर इन बातों को चिमटे रहें तो आप देखेंगे कि नामुमकिन चीज़ मुमकिन होती चली जा रही है, और ज़रूर होगी, ये कोई फर्जी बात नहीं है। जिन जमातों को खुदा ताला ने गैर मामूली तौफीक बख्शी थी, गुज़श्ता साल 3 लाख मसलन बनाए, वो 6 लाख पर बहुत घबरा रहे थे। उससे मैंने कहा कि तुमने कौन से बनाने हैं, अल्लाह ने बनाने हैं, तुम अल्लाह के बताए हुए कामों पर उसकी तरकीबों पर अमल करना शुरू कर दो, फिर तवक्कुल करो। काम के बग़ैर तवक्कुल नहीं होगा, ऊँट का घुटना बांधा जाए फिर तवक्कुल शुरू होता है, ऊँट का घुटना ना बांधा जाए उसको खुला छोड़ दिया जाए तो ये तवक्कुल नहीं है। तो मैंने उनको समझाया कि तुम तवक्कुल इन मानों में करो कि जो जो आपको हदायतें दी जा रही हैं उन पर अमल शुरू कर दें और नतीजा खुदा ताला पर छोड़ दें। अब वो 6 वाले जो थे जिन्होंने 306 करना था, अब वो जो हमें लिख रहे हैं कि इंशाल्लाह हमने 10 बनाने हैं, और आप देखेंगे कि हम किस तेज़ी से अपने इस नए टारगेट की तरफ बढ़ रहे हैं। 6 लाख की बजाय 10 लाख नए अहमदी खुदा ताला के फजल से जमात को पेश किए जाएंगे। तो सब्र के नतीजे में हौसले भी बढ़ते हैं, सब्र के नतीजे में अल्लाह ताला मज़ीद हुस्न अमल की तौफीक अता फरमाता है। लेकिन उनको ये नहीं पता कि अगले साल मैंने 10 को सामने रखना है, 6 को नहीं रखना, और 10 को 20 करने का कहूँगा। तो अच्छा है इन बातों से ज़रा आँखें बंद रहें, मगर अगर वो तवक्कुल अल्लाह करेंगे, अगर वो दुआओं से काम लेंगे तो 10-20 भी हो जाएंगे। और मैं देख रहा हूँ कि आप खुदा ताला के फजल के साथ बहुत से मुल्कों में जमात इस तेज़ी से आगे बढ़ रही है कि जहाँ पहुँच कर फिर उलट जाया करती है दूसरी तरफ। रफ्तार एक हद तक तो इन मानों में हिसाब रखती, बेहिसाब भी होती है और हिसाब भी रखती है। बेहिसाब ये कि हमारी तवक्को से बहुत ज़्यादा मिल रहा है, हिसाब ये कि दुगना हो रहा है और फिर दुगना और फिर दुगना, मगर आखिर पे जाकर अमूमन देखा गया है कि फिर सारी जमात बाकी सारे मुल्क पर असरअंदाज होगी, और वो थोड़ी थोड़ी तादाद में आने की बजाय एकदम सारे का सारा मुल्क टूट जाता है। इसको पंजाबी में कहते हैं ढाया पड़ गया। इन दरिया जब सैलाब में तुगयानी दिखाता है तो एक मौके पर आके पहले किनारों को कमज़ोर करता चला जाता है, उसके बाद फिर जब ढाया पड़ता है तो सारे के सारे किनारे टूट टूट के बीच में जा गिरते हैं, और फिर वो दरिया की हदूद में नहीं रहता पानी, बल्कि बाहर निकल कर सारे मुल्क में फैल जाता है। तो इस पहलू से मुझे बाज़ मुल्कों में ढाया पड़ने के आसार दिखाई दे रहे हैं। अगर आप दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला के फजल के साथ
अगले 2 साल में हमें ज़रूर खुदा तआला ऐसे हैरतअंगेज़ नज़ारे दिखाएगा जिनका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। लेकिन सारी जमात के लिए, इन सब के लिए दुआ करना ज़रूरी है, क्योंकि जितने ज़्यादा तेज़ी के साथ जमातें जमाअहमदी फैलेंगे उतने ही ज़्यादा उसके ख़तरात भी हैं और उनको संभालने का काम है जो बहुत मुश्किल है। इस ज़िम्मे में मैंने गुज़श्ता खुतबे में जमात अहमदिया कैनेडा को और उनकी वसादत से आप सबको नसीहत की थी कि साथ साथ बाज़ बुनियादी इल्मी कमज़ोरियां हैं जिनको दूर करने की कोशिश करें। उनमें से सबसे पहले कुरान करीम की तरफ तवज्जो दिलाई थी। जिन घरों में बाकायदा रोज़ाना कुरान की तिलावत तर्जमे के साथ नहीं होती और तर्जमे के साथ कुरान नहीं पढ़ाया जाता, आप बोधी नस्लें आगे भेजने वाले बनेंगे। नाम के अहमदी रहेंगे, अल्लाह बेहतर जानता है कब तक रहें और काम के कभी बन भी सकेंगे कि नहीं, मगर जिनको बचपन से कुरान सिखाया जाए और कुरान का घरों पर गलबा हो, ये वो लोग हैं जिनका कुरान बाकी बस्ती पे भी गालिब आया करता है। अपने घरों पे गालिब कर लें, अपने बच्चों पर गालिब कर लें, हर बच्चे पर ये फ़र्ज़ कर दें कि वो कुरान करीम को सोचे समझे और रोज़ाना कुछ ना कुछ इतना ज़रूर कुरान का इरफान हासिल करे कि उसके नतीजे में उसकी अपनी तरबियत शुरू हो जाए। ये मज़मून इंशाअल्लाह ताला मैं अगले या उसके बाद किसी खुतबे में नस्बतन ज़्यादा तफसील से आपके सामने रखूँगा। सरदस्त ये बयान करना मकसूद था कि अर्ज़ुल्लाह वासितुन, खुदा की ज़मीन वसी है, हमारे लिए फैल भी रही है और उसके अलावा और दूर की ज़मीनें दिखाई देने लगी हैं। वो ज़मीनें हमें दिखाई देने लगी हैं जो पहले नज़र से बिल्कुल ओझल थी, उनमें काम बाकी हैं और बहुत बड़े काम पड़े हुए हैं। हिंदुस्तान के अलावा अरब में खुदा तआला के फ़ज़ल से, अरब से मेरी मुराद वो है वो सारे ममालिक जिनमें अरबी बोली जाती है, बहुत काम पड़े हुए हैं। इस दफ़ा कैनेडा में मुझसे बाज़ अरबों ने बड़े ज़ोर से सवाल किया कि तुम कहाँ रहे हो इतनी देर, बताया क्यों नहीं कि इतनी अच्छी तालीम है, हम क्यों भटके रहे, हमें क्यों महरूम रखा गया। उनको मैंने बताया कि हमने नहीं महरूम रखा, तुम्हारे अपने बड़ों ने तुम्हें महरूम रखा है, या मौलवियों ने महरूम रखा है, या हुकूमत ने महरूम रखा है। और हमारी कोशिश तो थी और सब्र के साथ हम मुसलसल अरबों को चाहते रहे, अरबों से मोहब्बत करते रहे, जैसे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, और अपने मोहसिन का ये एहसान हम कभी भी नहीं भूले कि अरबों में से वो शख्स पैदा हुआ है और जिस कौम ने सारी दुनिया पर इस्लाम के एहसानात किए हैं, इस कौम का हम पर एक हक़ है और अब ज़रूरी है कि हम इस हक़ को किसी न किसी तरंग में उतारने की कोशिश करें। चुनांचे उनको प्यार से सब कुछ समझाया और बताया कि तुम्हारे अपने मजहबी रहनुमा, तुम्हारी अपनी हुकूमतें इस्लाम में हायल रही हैं, लेकिन ये भी जमात का सब्र था कि कोशिश नहीं छोड़ी। और अब जो आसमान से मसीह मौऊद अलैहि सलाम की सदाकत की आवाज़ उतर रही है और तस्वीरों के साथ उतर रही है, ये भी दरअसल सब्र ही का फल है और ज़मीन की वसूतों का ये भी निशान है। अर्ज़ुल्लाह वासिया का ये आखिरी माना मैं आपके सामने रखता हूँ कि जमात अहमदिया को खुदा तआला ने जो वसाइल अता किए हैं उनमें वो सारी ज़मीनें भी जो हम जहाँ तक हम पहुँच नहीं सकते थे, मसलन अरबों की ज़मीन, अब आसमान से खुदा तआला की आवाज़ उन तक उतर रही है और वो ज़मीनें जमात अहमदिया के कब्ज़े में आ रही हैं। अगर आप इसी तरह हर पहलू से जो जमात को अल्लाह तआला ने अता फरमाया है अपने सामने रखते हुए कोशिश करेंगे, ज़मीन से में भी फैलेंगे, आसमान से भी उतरेंगे, तो उम्मीद है इंशाल्लाह वो काम जो आपको मुश्किल दिखाई दे रहा है आइंदा चंद सालों में अगली सदी के शुरू होने से पहले पहले मुमकिन हो जाएगा। मैं इसी पहलू पर गौर कर रहा था तो खुदा तआला के साथ के नीचे तो सारा वजूद टूट गया। मुझे एकदम ख्याल आया कि ऐ अल्लाह, कई लोगों को तो ख्वाबें दिखाता है और वो उनकी ताबीरों के इंतज़ार में अपनी उम्रें गवा बैठते हैं,
तो मुझे हर साल नई ख्वाबें दिखाता है और हर साल उन नई ख्वाबों की ताबीरें पूरी कर देता है। इस एहसान का बदला तो हो ही नहीं सकता, मगर इस एहसान के नतीजे में जो शुक्र का हक आता है वो भी इंसान अदा नहीं कर सकता। शुक्र के मैदान में भी आगे बढ़ें, आसमान से लाजमन खुदा की तरफ से ऐसे फरिश्ते उतरेंगे जो आपकी मदद करेंगे और आपकी ज़मीनें बढ़ाते चले जाएंगे, क्योंकि वो खुदा की ज़मीनें बनने वाली हैं। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر